दोनों के शस्त्र मार्ग ही में कटते थे और बिखरते थे। उनकी मारों से कट करके रणवीर न कोई गिरते थे। कुछ देर तलक यह हाल रहा, तीरों पर लाखों तीर गिरे, पर ऐसी विकट लड़ाई में कट कट कर कहीं न वीर गिरे। यों ही कट कट कर गिरे कितने ही हथियार, पर न किसी को भी मिली वहां जीत या हार। यह देख शक्तियां देवों की क्रोधित होकर मन में धाई, मानो काले घन मंडल में बिजली की लहरें लहराई। लेकर के चारु कमंडल को रण करने ब्राह्मणी आई, और वज्र चक्र और शूल लिए इंद्राणी रमा उमा आई। ब्रह्माणी ने पहले आकर छिड़का कुछ नेर कमंडल का, जिसका कुछ ऐसा असर हुआ हर गया शौर्य दानव दल का। आई फिर शक्ति शूल धर की, हाथों में कठिन शूल लेकर उसकी मारों में कट कट कर कितने ही गए प्राण देकर। तलवार हाथ में लेकर के आई फिर शक्ति षडानन की, और असुर वृंद को खाक किया जैसे कोई आगी होवन की। वज्रायुध चमका बिजली सा, चमके त्रिशूल और तलवार, अब प्रलय मचाने को मानो एकत्रित हुए साज सारे। उसी समय पर आ गई माँ काली उस ठार, और अनेकों को किया अपने मुँह का कौर। जो सेना बची शीघ्र उसका काली ने काम तमाम किया, सुरमंडल का सब काम किया, दानव दल में कुहराम किया। काली अपने मुखमंडल से लप लप जिह्वा लपकाती थी, और जलती आँखों से मानो चिंगारी झरती जाती थी। कितनों के हाथ पैर तोड़े, कितनों का सर मस्तक फोड़ा, और कितने ही रणशूरों को काली ने पीछी कर छोड़ा। कितनों के पेट विदीर्ण हुए, कितने ही मुंह के कौर हुए, जो आए गिरे वही रण में, और ढेर सभी उस ठौर हुए। जब सेना सब मर गई मची रक्त की कीच, तब काली फिरने लगी रणस्थली के बीच। था एक हाथ में शूल तना, और दूजे में तलवार तनी। माता की मूर्ति मनोहारी थी, उग्र चंडिका मूर्ति बनी। दुष्टों का शोणित पीने से उनकी जिह्वा थी लाल हुई, और मन में क्रोधित होने से काली थी और कराल हुई। मुँह से श्वास निकलता था, और था शरीर सब लाल हुआ, दिल में तप तप करके मानो पृथ्वी में था भौचाल हुआ। अथवा बिजली हो दौड़ रही,
मानो नभ मंडल में उस क्षण या मृत्यु देवी दिखलाती हो अपना कराल तांडव नतन। जिसने देखा वह कांप उठा, वह मूर्ति भयंकर ऐसी थी, क्या कलम करे वर्णन उसका, कह सके कौन वह कैसी थी। यों काली का देख कर वह प्रचंड आकार, शांत शांत माँ शांत हो सुरगण उठे पुकार। हे माता अब कुछ शांत बनो, अब और न ज्यादा क्रोध करो, ठहरो जड़ जंगम जगती को जननी स्थिर होने दो, ठहरो। हे दया मई करुणा करके अब इतने दिखला दो तुम, मझधार हमारी नौका है इसको उस पार लगा दो तुम। ये हाथ तुम्हारे ऐ मैया भक्तों के लाज रखैया है, और चरण तुम्हारे करण धार नैया के पार करैया है। करुणा मई इतनी कृपा करो, अब रक्त बीज संहार करो, हम दुख सिंधु में डूब रहे माह में उबारो पार करो। इधर देख निज सैन की युद्ध भूमि में हार, रक्त बीज दानव चला कर भीषण हुंकार। वह वीर बड़ा बल वाला था, बांका था और लड़ाका था, सच पूछो तो दाहिना हाथ वह बलि शुंभ राजा का था। उसके शरीर से गिरते थे शोणित के जितने बूंद जहां, उतने ही पैदा होते थे उसके समान ही शूर वहां। इससे बिल्कुल आसान नहीं उस दानव पर जय पाना था, उससे रण में लड़ना गोया लोहे के चने चबाना था। जितना ही वीर बली था वह उतना ही रण का सच्चा था, रण में आगे को बढ़ने में पग कभी ना उसका कच्चा था। पर्वत की तरह अटल था वह, सागर की तरह प्रबल था वह, और शस्त्रों की बौछारों में ध्रुव तारे सा निश्चल था वह। गर्ज गर्ज कर जब चला ऐसा वह रण धीर, तब फिर से सब सुरों के बढ़ी हृदय में पीर। उसके दिल में छा गया फिर से शोक अपार, रक्षा माँ रक्षा करो वे सब उठे पुकार। यह देख शक्तियों ने मिलकर ऊंचे अपने हथियार किए, और रक्त बीज को लक्ष्य बना कितने ही शस्त्र प्रहार किए। पहले तो शक्ति समूहों ने दानव का बल बेकार किया, और फिर उस पर इंद्राणी ने वज्रायुध का एक बार किया। उससे उस दानव के तन के क्षत बेक्षत सारे ठौर हुए, पर जितने रक्त बिंदु टपके उतने ही दानव और हुए।
यह हाल देख कौमारी ने उन सब पर असिका वार किया और शिव शक्ति शिवान ने भी दैत्यों पर शूल प्रहार किया। पर जितने ही रणवीर गिरे उतने ही योद्धा और हुए है गरज की इनसे उस रण के परिपूर्ण सभी ही ठौर हुए। असि तोमर खड़ग शूल आदि के हथियार सभी बेकार हुए गर दानव का एक गिरा रण में तो पैदा वहाँ हजार हुए। आई एक बार करारी सी दानव योद्धाओं की रण में यह देख देख कर देव सभी घबराए दुख पाकर मन में। इधर दानवों को हुआ यह लख कर आनंद जय जय का उन सबों ने किया घोष निर्द्वंद। उस ओर स्वर्ग में देवों ने दुख के कारण कुहराम हुआ इस ओर दानवों के दल में फिर सबको सुख अभिराम हुआ। आसार विजय के देख देख दैत्यों में जय जयकार हुआ और कर भविष्य की चिंताएं देवों को दुख अपार हुआ। अब देवी समूहों पर बरसी दैत्यों के अस्त्रों की मारे मानो बादल बरसाता हो पृथ्वी पर जल की बौछारें। लप लप कर तलवारें लपके और सन सन करके तीर चले जो उनके आगे पड़ा वहाँ उनके शरीर वे चीर चले। बरसाए उन खलों ने माँ पर इतने बाण सभी शक्तियाँ हो गई उनमें अंतर ध्यान। जितने ही सर्वेकार किए माने अपने हथियारों से उतना ही उनको ढाक लिया दैत्यों ने फिर सरधारों से। यह हाल देख शक्तियां सभी मन में कुछ जरा मलिन हुई बेहाल हुई बलहीन हुई और उनकी बुद्धि विलीन हुई। शक्तियां सभी जब क्षीण हुई तब सुर मंडल घबरा उठा और उनके दुख भरे दिल में भय का सागर लहरा उठा। देखा जब कौशिकी ने देवों को दिलगीर तब क्रोधित हो चित में वे हो गई अधीर। फिर माता का को दंड उठा और धनवा की टंकोर हुई और चंडनाशिनी काली की वह युद्ध गर्जना घोर हुई। इस ओर देवी का चाप तना और वानों की बौछार हुई मानो पर्वत की माला पर वज्रों की भीषण मार हुई। उन बाणों की बौछारों से दैत्यों का सब शर जाल कटा दिन कर की किरणों से कट कर मानो मेघों का जाल फटा। कब बाणों चढ़े प्रत्यंचा पर कब छोड़ चाप को तीर चले या तभी ज्ञात हो पाया जब वे दुष्टों के तन चीर चले। माता की मारों के आगे दुष्टों का दल बदहोश हुआ
देवों में तो जय घोष हुआ, पर उनका ठंडा जोश हुआ। जिसने जिस ओर जगह पाई, उस ओर वहीं वह भाग गया। देवों का सुख फिर जाग गया, और दुष्टों का सौभाग गया। काली से कहने लगी फिर माता हर्षाय, रक्त बीज के नाश का आओ करें उपाय। आओ बतला दे दुनिया को, है कभी नहीं निर्बल नारी। अबला कहलाती है लेकिन सबला है सुकुमारी नारी। नारी सबसे बल वाली है, नारी आगार शक्ति का है प्रेम भाव सब नारी में, नारी भंडार भक्ति की है। नारी ही से संसार हुआ, नारी ही नर की माता है, नारी ही जीवन दाता है, नारी ही भाग्य विधाता है। नारी ही विद्या दात्री है, नारी धन देने वाली है, संकट के अवसर पर नारी संकट हर लेने वाली है। नारी का आदर करने से नर जग में आदर पाता है, जो नारी का अपमान करे वह पामर नीच कहाता है। यह कह कर माने कहा, सुनो देवी चितलाय, रक्त बीज के नाश का बस है एक उपाय। तुम हो सब तरह योग इससे, बस तुम ही उसे कर सकती हो। चाहो तो देवों के संकट सब पल भर में हर सकती हो। मैं रक्त बीज को मारूंगी, पर तुम यह दया प्रदान करो। जितने शोणित के बिंदु गिरे इनको तुम सतवर पान करो। उस रक्त बीज के अंगों से जितने शोणित की धार गिरे, वह कभी न है चंडिका कहीं पृथ्वी पर किसी प्रकार गिरे। वरना यह तुम्हें ज्ञात ही है, अगर एक बिंदु गिर जाएगा तो दैत्य एक उसके बदले फिर से पैदा हो जाएगा। माँ का यह जब ही विचार हुआ, तब देवों में जयकार हुआ, और रक्त बीज की सेना में अशकुन भी सभी प्रकार हुआ। रोए सियार कुत्ते रोए, और डरपी दैत्य वाहिनी भी, और रक्त बीज की फड़क उठी शंका से आंख दाहिनी भी। माँ का मंजू विचार लख, देव गए दुख भूल। जय माँ कह सभी लगे बरसाने फूल। देखो हे बहनों माताओं, कुछ करनी दुर्गा माता की, बल बुद्धि और ताकत देखो दुख हरणी दुर्गा माता की। बहनों पहले की ललनाएं, तुम सी ही कोमल नारी थी, तुम सी ही देवी तुलारी थी, तुम सी ही वे सुकुमारी थी। यह था लेकिन वे सब तुम सी, पर्दे में कभी ना मरती थी, नर के समान ही जीती थी, और नर ही सी वे मरती थी।
जीवन की सच्ची देवी वे जीवन का तत्व समझती थी। दुख में कुछ दुखी न होती थी, संकट में धीरज धरती थी।